हे गाइस, क्या हाल चाल। तो आज हम करने वाले फुल रिव्यू CVG के 03 कॉस्मिक बाइट का। तो ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो आज हम इसका फुल रिव्यू करने वाले हैं डिटेल में। तो इस वीडियो को एकदम भी स्किप मत करना, पूरा लास्ट तक देखते रहना। और आप लोग अभी तक इसका अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा है तो जाओ यार, क्या कर रहे हो, जाओ डिस्क्रिप्शन और आई बटन में लिंक मिल जाएगा, जाकर देख लो। तो अभी हम इसका फुल रिव्यू करने वाले हैं, तो आओ वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसका बिल्ड क्वालिटी के ऊपर। बिल्ड क्वालिटी इसका बहुत प्लास्टिक बॉडी है, लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगेगा कि कोई किधर भी आपको चीप प्लास्टिक यूज़ किया। एकदम बढ़िया प्लास्टिक यूज़ किया है। और इसका केबल ब्रेडेड केबल मिला है आपको, तो देख सकते हो ब्रेडेड केबल। और इसका जो USB का जो टाइप है वो गोल्डन है, मतलब सोच सकते हो कनेक्टिविटी एकदम मक्खन की तरह मस्त होने वाली है। जो आप लोगों को ये मिल जाएगा करीब अमेज़न में 3000 के आसपास मिल जाएगा। कभी अप डाउन होता है तो आप लोग देखना, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप लोग एक बार चेकआउट कर सकते हो। तो 3000 के आसपास मैकेनिकल कीबोर्ड मिल जाएगा आपको, ब्लू स्विचेस वाला, जिसमें आपको टक टक आवाज़ सुनाई देगा, देख सकते हो। तो बहुत ही अच्छा लगता है मैकेनिकल कीबोर्ड में ये सुनने के लिए। तो अभी हम बात करते हैं इसके कुछ स्पेशल फीचर के ऊपर। आप लोगों को अगर मतलब कोई स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर चाहिए तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो, उधर आपको टाइम स्टैम्प मिल जाएगा, तो आप उस हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। तो आपको जो देखना है आप देख सकते हो। तो अभी हम बात कर रहे हैं स्पेशल फीचर के ऊपर। ये पूरा 104 की फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसमें आपको मिल जाएगी एंटी घोस्टिंग ऑल की, मतलब एंटी घोस्टिंग कुछ कुछ कीबोर्ड में 1 2 या फिर कुछ में 20 होते हैं, 40 होता है, लेकिन इसमें आपको सारे की एंटी घोस्टिंग मिल जाएगा। आप बात करते हैं एंटी घोस्टिंग होती क्या है। अगर मान लो आप पुराने जो लो बजट वाले कीबोर्ड देखते हो, उसमें अगर आप एक बटन दबा रहे हो एक की को, तो ही की काम करेगा। अगर आप एक साथ 2 3 की को टाइप कर रहे हो तो वो काम नहीं करता। लेकिन इसमें एंटी घोस्टिंग पूरा है, तो आप लोग एक साथ जितने भी की को दबाओ वो सारे काम करेगा, सारा टाइप होगा, तो मतलब सारा वर्क करेगा एक साथ। तो ये होता है एंटी घोस्टिंग। तो ये आपको मिल जाएगा सारे की के ऊपर। फिर आपको मिलता है विंडो लॉक की, मतलब कभी कभार आप कोई काम कर रहे हो और बीच में आप कंट्रोल या ऑल्ट के बजाय आप ये विंडो दबा देते हो, तो अगर आप लोगों को ये बंद करना है तो जैसे कि मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो। तो ये विंडो मैंने ऑन किया, देख सकते हो। अभी मैं इसको लॉक कर लेता हूँ, फंक्शन दबा के विंडो दबाओगे तो ये लॉक हो जाएगा। अब देखो, अब ये विंडो काम नहीं कर रहा, ये देखो। तो आप कभी भी कोई काम कर रहे हो तो आप विंडो को लॉक कर सकते हो, जिससे ये बार बार डिस्टर्ब ना करे, तो आप लोग फिर इजीली अपना काम कर सकते हो। तो ये फीचर भी मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। तो फिर हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट के ऊपर। तो ये पूरा आपको RGB मिल जाएगा, 13 लाइट इफेक्ट मिल जाएगा आपको। तो RGB के ऊपर हम बाद में बात करेंगे, एक एक लाइट इफेक्ट के ऊपर देखेंगे कैसा लाइट इफेक्ट आती है। मैंने आपको बता दिया ये ब्लू स्विचेस में अवेलेबल है। अगर आपको ब्राउन स्विचेस वाला चाहिए, उसका मॉडल नंबर 11 होगा शायद, तो उसका भी सेम प्राइस मिल जाएगा 3000 के आसपास। अगर आपको मतलब उसमें थोड़ा सा साउंड कम होगा ब्राउन स्विचेस में, और ब्लू स्विचेस में साउंड ज़्यादा होगा, क्लिकी साउंड। अगर आपको साउंड ज़्यादा चाहिए मतलब तो आप ब्लू स्विचेस ले सकते हो, वरना आपके लिए ब्राउन स्विचेस मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर हम बात करते हैं मल्टी W से। पहली बात तो ये जो फंक्शन W दिख रहा है और इधर जो एरो की है, इन दोनों में आप लोग स्विच कर सकते हो। अगर फंक्शन W को दबाओगे तो ये W एरो की बन जाएगा, ये WASD एरो की बन जाएगा, और ये सारे WASD बन जाएगा। तो ऐसा आप स्विच कर सकते हो, तो इससे आप लोग स्विच कर सकते हो। फिर आप लोग विंडो को लॉक कर सकते हो, तो मैंने बता ही दिया। फिर आप लोग इसका ब्राइटनेस को भी एडजस्ट कर सकते हो और स्पीड को भी एडजस्ट कर सकते हो। जैसे मैं अभी ये फंक्शन दबा के इसका स्पीड बढ़ाता हूँ, तो ये देख सकते हो लाइट इफेक्ट का स्पीड बढ़ गया। तो मैं इसको कम कर रहा हूँ, तो देखो ये कम हो गया पूरा, मतलब स्टॉप हो गया, स्पीड एकदम 0 हो गया। तो इसको मैं बढ़ा देता हूँ, तो देखो एकदम स्मूथ हो गया। अब इसका ब्राइटनेस को कम कर रहा हूँ, तो पूरा 0 हो गया ब्राइटनेस, और इसको बढ़ा रहा हूँ, ये देखो। तो मतलब आप एकदम फुल कंट्रोल कर सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छा लगा। और आप देखोगे तो कीबोर्ड के साइड में आपको
मिल जाएगा क्वेश्चन बाइट, और इसके ऊपर भी लाइटिंग इफेक्ट मिल जाएगा। लेकिन आपको इसमें डिसएडवांटेज ये मिलता है कि आप लोग ये लाइट को कलर चेंज नहीं कर सकते। आपको ये दोनों तरफ मिलेगा, तो आपको ये दोनों तरफ मिल जाएगा, लेकिन आप लोग इसका कलर चेंज नहीं कर सकते, ये ब्लू ही रहेगा। लेकिन आपको इसका इफेक्ट चेंज कर सकते, जैसे आपको दबाना है फंक्शन और ये मेनू का बटन। अब देखो इसका इफेक्ट चेंज हो गया, ये ब्रेडिंग मोड हो चुका है। अब इसको ऑफ भी कर सकते हो, फिर से दबाओ फंक्शन और ये वाला बटन, तो ये देखो ये ऑफ हो चुका है। तो फिर से दबाओगे तो ये ऑन हो जाएगा। अब इसका मोड चेंज कर सकते हो, लेकिन इसका कलर आप लोग चेंज नहीं कर सकते। तो ये एक डिसएडवांटेज किसी लोगों के लिए होगा, और मेरे लिए तो कोई नहीं लगा, क्योंकि आप साइड में चल रहा है तो इसका कोई काम तो है नहीं। तो बस वो ऐसे बस आप कंट्रोल चेंज कर सकते हो। फिर हम बात करते हैं इसका मल्टीमीडिया फंक्शन। तो आपको F1 में होम मिल जाएगा, F2 में आपको मिल जाएगा माई कंप्यूटर। अगर आपको जल्दी से माई कंप्यूटर खोलना है तो F2 दबाओ। F3 में मेल, F4 में मीडिया, F5 में आपको प्रीवियस, F6 में नेक्स्ट, F7 में प्ले पॉज कर सकते हो, और F8 में स्टॉप कर सकते हो। तो ये अगर आप लोग कोई गाना सुन रहे, वीडियो देख रहे हो तो उसके लिए काम आएगा। तो मल्टीमीडिया फंक्शन आप इधर से डायरेक्ट कर सकते हो, माउस से अगर क्लिक नहीं करना चाहते हो। तो अभी हम चलते हैं अपना नेक्स्ट कॉम्बिनेशन फंक्शन की। आप इसमें बहुत सारे कॉम्बिनेशन मिल जाएंगे आपको। अगर आप लोग फंक्शन होम को दबाओगे तो आपका कलर चेंज होगा, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी ये इसमें बहुत सारे कलर है, तो अभी इसको मैं अभी चेंज कर देता हूँ कोई एक कलर में। तो देख सकते हो अभी देखो ये एक ही कलर है ग्रीन। अभी इसको चेंज करने के लिए फंक्शन होम को दबाओ, ब्लू हो गया, फंक्शन होम येलो, फंक्शन होम, जितना आप दबाओगे उतना कलर आ जाएगा। तो इसमें कुछ 5 या 6 कलर आपको मिल जाएगा, तो आप देख सकते हो। तो आपको मिल जाएगा फंक्शन होम से। तो आप लोग इसमें आप अपने हिसाब से कलर चूज कर सकते हो। तो अभी हम बात करते हैं इसका मेन, जो कि आपको RGB। तो अभी हम इसके RGB के ऊपर बात कर लेते हैं। तो आपको इसमें कैसे कैसे इफेक्ट मिल जाएगा आपको दिखा देता हूँ। तो ये एक स्टैटिक कलर है, इसमें एक ही सिंगल कलर होगा। तो देख सकते हैं अभी मैं कोई भी की दबा रहा हूँ, कुछ इफेक्ट नहीं आ रहा, मतलब एक ही सिंगल कलर में ग्लो होगा। मैं इसका कलर चेंज कर रहा हूँ, ये भी आपको स्टैटिक कलर लग रहा है आप, लेकिन आप अगर कोई की दबाओगे तो देखना उसका की का कलर चेंज हो जाएगा। ये देखो जैसे मैं कोई भी की दबा रहा हूँ, उसका फिर से दबाओगे तो उसका अलग कलर आ जाएगा। ये देखो जितनी बार दबाओगे आपको अलग अलग कलर बनता जाएगा। तो ऐसे करके आप लोग इसमें चेंज कर सकते हो। फिर मैं नेक्स्ट जाता हूँ। ये एकदम बंद हो चुका है, लेकिन बंद नहीं हुआ, दबाओ तो उसमें लोगा, फिर थोड़ी देर के बाद बंद हो जाएगा। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट अपने इफेक्ट में। तो इसमें आपका सारा की जल रहा है, लेकिन आप की दबाओगे तो वो सारा की बंद होगा, जो आप टाइप करोगे। देखो बंद हो रहा है, फिर उसके बाद चालू हो जाएगा। ये भी बड़ा सही लगा। अब इसका भी कलर चेंज कर सकते हो, जो कि फंक्शन और होम बटन से होगा। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट। इसमें आपको ये तो हो गया, हम देख रहे हैं। अब देखो इसमें कुछ की में जल रहा है, अब ये धीरे धीरे पूरा कीबोर्ड को फिल कर देगा। अभी धीरे धीरे आ रहा है, तो ये धीरे धीरे पूरा कीबोर्ड को फिल कर देगा। आप इसका भी कलर चेंज कर सकते हो, जो मर्जी रख सकते हो। अभी चलते हैं नेक्स्ट। अब ये ब्रीडिंग मोड आ चुका है, तो इसका आप स्पीड को कर सकते हो। ये पूरा एकदम स्लो हो चुका है, तो इसको फास्ट करना है तो ये फास्ट। तो फिर नेक्स्ट चलते हैं। ये आपको हर की में मिलेगा, आप हर की में अलग अलग लाइट जल रहा है। आप इसको अगर एक एक की का भी इंडिविजुअल कलर सेट कर सकते हो। ये भी बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि आपको कम ही कीबोर्ड में मिलता है ये फीचर कि आप लोग एक एक सिंगल की का भी इंडिविजुअल कलर सेट करो। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट। तो ये एकदम इफेक्ट मिल जाएगा आपको, वेविंग इफेक्ट जैसा मिल जाएगा आपको। ये भी एक सिंगल कलर वेविंग इफेक्ट, इसको भी आप स्पीड स्लो कर सकते हो। ये स्लो हो चुका है, इसको फास्ट करेंगे तो देखो ये फास्ट जा रहा है एकदम। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट। देखो ये स्नेक वाला इफेक्ट भी आपको मिल जाएगा, तो ये स्नेक की तरह ऊपर नीचे होता रहेगा।
ये भी बहुत ही बढ़िया है लगा। तो अभी ये बंद हो चुका है, तो आप टच करोगे तो तब ये रिएक्ट करेगा। जैसे आप टच कर रहे हो, इसका भी कलर चेंज करने तो करो, तो ये देखो जब आप टच करोगे तब ये रिएक्ट होगा। तो इसका और एक चेंज करता हूँ, मतलब ये बाउंस बैक होगा। तो आप देख रहे हो जैसे मैं टच करूँ तो ये जा रहा है फिर वापस आ रहा है। सेम कलर चेंज करो, जा रहा है वापस आ रहा है, जा रहा है वापस आ रहा है। फिर इसको भी चेंज कर सकते हैं। अभी होगा एक ही लाइन में, जैसे मैं ये कर रहा हूँ इसी लाइन में इफेक्ट करेगा। ये लाइन पूरा यहाँ तक जा रहा है तो पूरे में इफेक्ट होगा। तो अभी ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, तो ये देखो इसका भी कलर चेंज कर देता हूँ, ये देखो तो उसी लाइन में इफेक्ट हो रहा है, बस हॉरिजॉन्टल में उसी लाइन में इफेक्ट हो रहा है। फिर हम होम बटन दबाएंगे तो वही स्टैटिक कलर में आ गया। तो ये पूरा आरजीबी का सिस्टम है। आप लोग ऐसे करके अपने मूड हिसाब से सेट कर सकते हैं, आपको जो पसंद है आप लोग वो लगा सकते हो। इसमें आपको बहुत सारे फीचर आपको मिल जाएगा। अभी हम इसके मेन जो इसका साउंड, जो मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको साउंड मिलता है, कैसा आपको साउंड सुनने को मिलेगा, तो अभी हम वो सुना देते हैं कि कैसा आपको क्लिकी साउंड सुनने को मिलेगा। तो देख सकते हो इसका एकदम मैकेनिकल कीबोर्ड जैसा फील आ रहा है। ब्लू स्विचेस में आपको ज़्यादा साउंड मिलेगा और ब्राउन स्विचेस में कम, लेकिन आप लोग देख सकते हो बहुत ही बढ़िया साउंड आ रहा है। तो आप जब भी टाइप करोगे तो आपको एक बढ़िया सा रिस्पॉन्स मिलेगा कि भाई हाँ ये चीज़ अब आया, तो बहुत ही बढ़िया लगता है जब आप इसका यूज करोगे। अब इस कीबोर्ड का सबसे इम्पोर्टेंट फीचर के ऊपर बात करने वाले, जो कि है गेमिंग मोड। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ये बहुत ही बढ़िया फीचर मेरे को लगा और आप में से बहुत ही लोगों को ये फीचर बहुत ही यूज़फुल लगने वाला है, क्योंकि गेमिंग मोड नाम से उनकर ही एक मतलब अंदर से एक अलग ही फीलिंग आ रहा है ना। Oh my God! Wow! तो गेमिंग मोड आपको इस कीबोर्ड में मिल जाता है। आपको 8 गेमिंग मोड मिल जाता है अलग अलग टाइप के लिए। तो आपको जो गेम खेलना है उस हिसाब से आप अपने कीबोर्ड को सेट कर सकते हो। तो जैसे कि FPS गेम खेलना है, FPS गेम में आपका क्या यूज़ होता है सबसे ज़्यादा, WASD या फिर ये एरो की या फिर ये 4 की, बस बाकी माउस का काम है। तो आप क्या करोगे, सीधा फंक्शन और 1 दबाओगे, फंक्शन और 1। तो मैं एक सेकेंड दबा देता हूँ, फंक्शन और 1। तो अब देखो सिर्फ इसी एरिया में लाइट जलेगा, बाकी सारा बंद रहेगा। तो इसी एरिया में आपका लाइट जलेगा जो आपका यूज़ होता है, WASD, ये एरो की और एस्केप, बस बाकी पूरा बंद रहेगा। तब ऐसे करके अलग अलग टाइप का सेट कर सकते हो। तो मैं अभी दिखा देता हूँ। नेक्स्ट आपको अगर कार रेसिंग खेलना है, कार रेसिंग के लिए फंक्शन F6, इसमें देखो सिर्फ इसी में लाइट जलेगा, बाकी सारा बंद रहेगा। और आप इसका भी लाइट को कस्टमाइज़ कर सकते हो। आपको रेड नहीं चाहिए, ग्रीन चाहिए, ब्लू चाहिए, जो चाहिए आप सेट कर सकते हो। तो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तभी हम चलते हैं नेक्स्ट फंक्शन। अगर आप फंक्शन F2 दबाओगे तो ये आपका CF गेम मोड खुल जाएगा। तो उसी एरिया में लाइट जलेगा जो आपका यूज़ होता है, बाकी सारा बंद रहेगा। तो आपको अलग अलग गेम के लिए मिल जाएगा, कार रेसिंग मिलेगा, FPS मिलेगा, RTS मिलेगा। तो RTS के लिए फंक्शन F4। तो देखो आपको जो गेम खेलना है आप उस हिसाब से अपना मोड चेंज कर सकते हैं। फंक्शन और F1 से लेकर F8 तक अलग अलग मोड मिल जाएगा। तो फंक्शन F1 में FPS, F2 में CF, F3 में आपको COD मिल जाएगा। अगर आपको कॉल ऑफ ड्यूटी खेलते हो तो उसका मोड मिल जाएगा F3 में। F4 में RTS मिल जाएगा अगर RTS गेम खेलते हो। F5 में LOL मिल जाएगा, कोई फनी सा गेम। F6 में कार रेसिंग, अगर आप कोई रेसिंग वाली गेम खेल रहे हो तो F7 और F8। F7 में
NBA गेम मिल जाएगा और एपेक में फिर से ROL। तो आपको अलग अलग मोड मिल जाएगा, तो आपको जो गेम खेल रहे हो उस हिसाब से आप अपने गेमिंग मोड को भी लगा सकते हो। तो ये बहुत ही कमाल का फीचर लगा मेरे को इस कीबोर्ड में। तो बस आज के लिए इतना ही, और आपको कैसा लगा वीडियो आप लोग बता सकते हैं कमेंट करके। और आप लोगों ने अभी तक इसका अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा तो जाओ, लिंक मिल जाएगा आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में, जाके देख लो वो वीडियो भी। तो बहुत इंटरेस्टिंग है वो वीडियो भी। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर लो और सब्सक्राइब कर लो हमारे चैनल को ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। और आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक को वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करो, उसके ऊपर मैं ज़रूर वीडियो लाऊंगा। तो बस आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में।